एक ऐसी जगह जहां बादल सिर्फ आसमान में नहीं बल्कि जमीन पर भी चलते हैं। एक ऐसी जगह जहां नेचर और इंसान साथ मिलकर रहते हैं। एक ऐसी जगह जिसके हर कोने में एक खूबसूरत वाटरफॉल है। एक ऐसी जगह जहां दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है। बस ऐसी ही कुछ जगहें हैं हमारे इंडिया के खूबसूरत मेघालय में।